जयराम जी की। करेला के सब्जी बन रहा है। एक करेला के सब्जी बन रहा है। देखियो वहाँ करेला काट के एकदम तेल में फ्राई के लिए वहाँ देखियो ये मसाला तैयार भेल है। देख लियो तो फ्राई करेला तैयार है। कुकर में चावल है। कुकर में चावल है और दाल है और करेला का फ्राई। आइ संडे छिए ताहि दुआरे दुनू प्राणी मिल के बनबै छी। अहूँ सब मिल के बनायल करू दुनू प्राणी। ये हमारे प्राणी जे छथिन ने ही नून तेल देना जाने नहीं छथिन बनबै छथिन। खाना बनवा आवे हम सब रवि के दुनू प्राणी मिल के बनेलहुँ। हाँ मिल के खेलहुँ। मिल के खेलहुँ अपन में सब बाजल। एक मिनट बोल लाइक करो। हाँ लाइक शेयर सब कैल करबे बुझलिए। नीक नीक हम अहाँके रोज रेसिपी शेयर कैल करब बुझलिए ने। अहाँ सब बढ़िया नहीं कनि की कहे छै लाइक शेयर कैल करबे। बताओ जे अहाँ सबके करेला के सब्जी बढ़िया लगे है कि नहीं। हमरा तो खूब बढ़िया मिथिला नगरी में तो बहुत भरुआ बढ़िया लागे। एक दिन तिरकोर के तरुआ तर के अहाँ सबके देखे बुझलिए ने। हाँ देखियो एकदम ब्राउन कलर आबि गेलै। आब जे छै ने से एकरा निकालि दै छियै आ मसाला फ्राई करबै बुझलिए। देखियो गाइस मसाला भुजा रहा बुझलिए ने। अहाँ सब देखियो बताओ केहन लगैए मसाला देखे। तो देखियो अहाँ सब जे करेला एकदम मसाला में कोट भए गेलै। देखियो करेला के सब्जी तैयार भ गेलै भुजिया मसाला वाला। एक नंबर नया स्टाइल में बहुत आसान से बनेनाइ बुझलिए ने। टेस्टी बड़ लागत। आबू अहूँ सब खा लिअ। आबू अहूँ सब खाना खा लिअ। बन गेलै हमर खाना। हेलो गाइस खाना खा लो। देखिए कते सुंदर छै। ये मुस्कान ले बनाना। अहाँ सब